विचार के गुण सकी अरद कर असर जुगत आ जाती कहीं बेनती करते हुए असल सा अरदस का साहित्य को कितना खूबसूरत है हर वाक इतना प्रभावशाली है हर वाक्यांश इतना संगीतमय है हर थान इतना डूबा है इसमें की इसकी सुंदरता के गंभीरता बचीत कर देंगे कहीं जिस किसे चीज़ से बच लग गया है इसलिए इसमें किसी तरह का कोई किसी तरह की कोई मिलावट नहीं होनी चाहिए ये अरदास इतनी पेशकमी है इतनी सुंदर है इसका हर अंदाज इसका हर बोल इसमें हर प्रमाण इतने दुबे ने इसलिए इस तब्दीली करना होता है उसने वह एक तरह दे तौर जो अर्जदार का असल रूप है उसी तरह तलाश करने का कीती है شورای द्वारा प्रबंधक कमेटी ने अर्जदार का जो तो रूप प्रमाणित किया है वो न केवल बहु प्रचलित भी है इसका रूप देवस्तु रोमा भनो सुंदरता के युक्त है आज करनी चाहिए कि समूह शिक्षकता इसे रूप एक तरह ही बेहती है इस तरह ही अरदास करनी चाहिए है अयो ही सूता है अयो ही मर्यादा है अगला अध्याय निजी से सझी अरदास निजी जो आप अपने कोर्टे करते हैं साझी जो समूहिक रूप में होती है अर्दास वकरे वकरे आट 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 वो अरदस से दोनों भिन्न भिन्न तरीके वक्रे बखरे अड अड जिम्मे आप, आप, आप वो तौर तरीके की हो सकते हैं जिस अरदस बारे असा हूं तक विचार विस्तार विचार की है जिन्हें अस पहला विचार आए हाँ सा जमाती अरदस है सारे पंथ की सजी अरदस है जी एक सिख भी यह अरदस करता है तो समुचे पंथ जुड़ के पंथ वलों के है। भी भी है। तो करता है भावें अपनिया निजी जोतड़िया भी इस वि शामिल कर लाता है पर बुनियादी तौर पर सजी अरदस ही करता है बेशक साजू निजी अरदस करने उस हो सकता है साथी कुछ विशेष याचना होगी कुछ रब विशेष तबला होगी बेनती होगी वो बेशक आप कर सकते हैं पर जो जमाती रूप में सजी अरदस है उसनों ही मुख रखते हुए फिर अपनी बात जो है वो अकाल पुरुख के चैनल आप सकते हैं चौधरी के रूप में बहुती वार आत्म एकांत में भी चीज करता है कि अभी में जी अगे अपना सुना अपना दिल बिल्कुल स्पष्ट कर दें कोई ना रहे कोई जो विचार की गल है या जो लिखित रूप है उसमें ही जरूर लाजवी रूप में आप उस तरीके अर्दास करिए हम सरसुरी जो उस रब्ता पा कभी कभी मन बड़ी खुशी है तब भी उस बात हो सकती है कभी गमगीन है दुखी है परेशान है अंत तक तक बात हो सकती है तो बातें करते हुए किस तरह की जा सकता समझावा है जी अभी अपना आप सुधा अपना दिल जो है स्पष्ट कर देना कोई पता ना रहे अपना दुख खोलिए उस वाल वार्तालाप करिए संवाद करिए उस अपनी जिंदगी बच्चे निमंत्रण दे वागुरु जी हो आ जाओ निमंत्रण देना जिमें आप अपना अपने जो मित्र बंधु ने शहीदियां ने बहुत पुराने अपने जानकार ने या फिर साझे साढ़े रिश्तेदार ने भाई बंधु ने दूर ने सबूत कद कभी आप दिल कर देना ना उन्होंने बुलाइए या आप जाइए तो फिर मिल बैठ के वो बात सीता इसे तरह कदम प्यारे इस तरह बल बदला उठता है तो फिर उस रब जी तो तो ने अपना निमंत्रण देते हम सच एक बात मैं याद आई कैसे ही जिस तरह की गल गुण हो रही है ऐसे ही कोई प्रेमी यानी रब का प्यार करने वाला वो रब नण देता है आखद मेरा दिल करता है हे रू ने खां हे रब जी तुम मेरे को कोब जी कहते ठीक है मैं आ जाव बड़ी प्यारी उस अंदाज मैंने एग्जैक्ट याद नहीं है जो उसका पावी मैं आप जी स्पष्ट कर रही हूँ किया नब जी मेरे को मेरे घर आओ रब जी ने किया ठीक है मैं आ जाव फिर उन्होंने पता रब जी ने किया क्या। तेरे कोई कहू जी है जिथे मैनू बिठाएगा तो जिथे फिर कोई नहीं आएगा। मेरा नाई बे वाश है मेरा कोई शरीक नहीं है तो शराखत की मेरे कराखत की मुझ में समाई नहीं तेरी दावत मुझको भाई नहीं लास्ट में रखते हैं फिर, फिर कहें कि मैं अपने न बिठाव तो मैं जिथे बैठागा तो अपने घर में बिठावगा कू बैठा हो मैं घर तेरा कार्यगा तो वो तो फिर शराखत होगी ना शरीक जिन्हों आप आख रहे क्यों शराकत की मुझ में समाई नहीं तेरी दावत ही मुझको पाई नहीं क्योंकि मेरा नाम वाहिते ला शरीक है मेरा कोई शरीक नहीं है जरा मेरे नाल इस तरह बैठ सके हम मतलब कि कि पहले एक आपा पाव जो है मेरे बच्चे उसनों ग्रुज करना पवेगा समर्पित करना पवेगा

गुरु का द्वारा बन जाए गुरुद्वारा आखिर गुरु का द्वार जिस द्वार पर आके उस की सूची मिलती है इस तरह साझे जो तो मन सारे विकार बैठे होगा लालच भी होगा कूड़ भी होगा निंदा भी होगी और सारे पांच विकार भी हो कि बैठे गुरु गुरु बैठे जिमें वैसे भी आप स्थान साफ करते हैं

करता कोई बिरला प्यार करता कोई बिरला प्यार बारे तो तो, तो मुसीब हो बिना तो ही गुरबाणी प्रवान देर बिना सत्संग नहीं करते सत्संग कबीर जी रोज उस प्रेर दे कदी तो आ जाया कर समा ही भी समा ही नहीं मिलता माया कट्ठी करने तो सिवाए सामा मकसद नहीं इसलिए सू सम नहीं मिलता फिर बंद सोच मैं ना होवे कि कारोबार अखा बीट जानेगा फिर कारोबार नहीं चलेगा या बच्चे तेरे भुखे मर जाने के साथ अपना आप शिकंजा कसया हुआ है कि मैं ना होवे कुछ हो गए ही ना हम सद कबीर जी जी रोज कब पर उस बंद नहीं आना समा नहीं एक दिन कोई बड़ा समय तक ग्राहक नहीं चढ़िया तो सोचते रोज कबीर जी टोकते कहते हैं चलो अब मैं चला जाऊँगा चलो मैं थोड़ी देर चला जाऊँगा चलो एक अद कोई ग्राहक मुड़ भी जाए कोई ना कह तो जावेगा ना अब आ गया मैं ये सोच के सत्संग जी पहुंच जा कबीर जी भी देख के खुश होंगे चलो अच्छे मनी देते हैं कद कद तो सारा जीवन बीत जाता मनते नहीं हम सतसंग जी जाके ना कबीर जी भगत कबीर जी दे और सेठ कहते देखो रोज कहते फटाफट मैं नाम की दात बख्शी कबीर जी वो मुगल वेखते हैं केंद्र ने फिर तू मेरे पास देख बैठे अच तेन लेके लोग गुरबाणी आख दगत कबीर जी भी आखते हैं हम भगत की आवाज सुन के बड़ा खुश होया

उसने चट अपना गडवा पीछे कर दिया अपना लोटा पीछे कर दिया क्यों मेरे वास्ते क्या दुख खराब हो जाएगा इस महले तो बर्तन ये साफ नहीं है इस दूध पा दे दुख खराब हो जाएगा मेरा नुकसान ने ने तो नुकसान हो तो जाएगा हम सकते जी जिम्मे खराब है कहते ने तू दो का दुध उस समय तो टक्या का ही हो ਇਹਨੂੰ ਤੇਰੇ ਦੋ ਟੱਕਿਆਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਮੈਂਡਡ ਪਾਂਡੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਸਕਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤਨੂ ਉਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਮਈ ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਇਸ ਜਨਮ ਤੇ ਮੰਤਰਾਂ ਦੇ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਮੈਲ ਨਾਲ ਲਿਬੜਿਆ ਹੋਇਆ ਪਾਂਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਪਾਦਰ ਕਿਵੇਂ ਠਿਕ ਜਾਵੇ ਹਰ ਸਾਧਨ ਵਿੱਚ ਇਸ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਪਾਂਡੇ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੇਵਾ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਰਦਾਸ ਨਾਲ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 세반 ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਰਦਾਸਾਨਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮਨiyet ਸਹੀ ਤਸੀਰ ਨੂੰ ਮੈਨੇ ਅਸੀਂ ਕਬੂਲ ਤੇ ਕਰੀ ਅਸੀਂ ਗੁਨਾਹਗਰ ਪਰੇ ਹਾਂ ਤੇ ਦੇਰ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹ ਸਮਝ ਆਣ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਿਸਤੇ ਦੇ ਤਖਲਾ ਕਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਾਉਣੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੈਨੇ ਹਾਂ ਗੁਨਾਹਗਰ ਪਰੇ ਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਜੋ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਉਸ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਇਮੇਜ ਬਣੇਗੀ ਜੋ ਕੋਟਾ ਪਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਉਸ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਇਮੇਜ ਬਣੇ ਪਰ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹ ਰੱਬ ਜਾਣਦਾ ਹੈ सा जमीर भी है पर अतनेवेसले हो जाते हैं इन्ने झूठ नमीर की आवाज जी है सुननी बंद हो जाती है सुनाई देनी बंद हो जाती है हम ससा उन्होंने समझाने का मंतव इो जन्म जन्मांतर मैल लगी हुई है पहले उसमें साफ देख साफ कि सेवा के न करना है सिमरन के नाम करना है से सेवा करते करते ही जो सिमरन होने लगता है आनंद भी बनता उसका रस भी बढ़ता है सिमरट अंदर टिकता है नाम चमना औखा है नाम भी की संभाल उसखी है सेवा करने भी औखी है संभाल भी उसखी है इसने किया है कि उस जदों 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 इस अवसर मिले इस स्वर्णिम अवसर मिले ना सेवा का सिमरन का घड़िया जो सुभाग बढ़िया घड़िया नसीब होकर चाहता है तो उस अरदानी चाहिए वागुरु जी मैनों भी इसका सुचजा पात्र बना दो घर तो कृपा ताकि घर का नाम अमृतमी नाम जीते घर बच सके हम सच में निजी तौर पर जो अरदस हूँ उसकी है आप खोल रखते हैं आप कदम मनिए ना कि अपा नए गुनाह नए हुए कि बेनती किए पुकार सुनी जाएगी असि कहते साफ देना बिल्कुल पवित्र पाव एक दिन ऐसे कोई बात कर रहे सन कहीं हथ खड़ा करो इन सारी संगत बचो भी जहाँ कदम झूठ ना बोलेंगे कोई झूठ नहीं बोलता तो लगभग बड़े हथ खड़े कर सब तो व्डा झूठ तो यह है कि तीन हथ खड़ा किया है यह हो ही नहीं सकता कि बंदा झूठ बोलेना है ना झूठ तो बिना चल रहा होना उस रा जरूर है कि किसी को घट झूठ है किसी को झूठ है किसी को घट पाप ने किसी को कि पाप ने कोई भी बंद ऐसा नहीं है जिसने कोई जिसने कभी गुण ना किया हो पाप ना किया होता ऐसा भी नहीं है जिसने कभी कोई चंगा मानना नहीं ਇਹ ਕਦੇ ਬਖਰੀ ਇਹ ਕਦੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਬਾਪ ਕੋਈ ਐਮ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਟੱਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਉਨ ਕਰਮ ਐਸਾ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਪ ਟੱਕੇ ਜਾਂਦੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਾ ਇਸ ਰਿੱਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵਾਇਕੁਰ ਨੇ ਐਸੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਤਨੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹੈਨਾ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵੀ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਜਦੋਂ ਜੋੜਦੇ ਆ ਟੱਕੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਿਲਕੁਲ स्पष्ट कह दो तो वाहू जी मैं ता इतना ही पापी हाँ तो पाप खंडन करने वाला है मेरे गुनाह की गिनती हो सकती है तो वो भी जाएगी ते, ते तेरी रैमता की गिनती थोड़ी है तू तो ते अपार रैमता का साधन है तू तो, तो तेरे रैमता की कोई हद हाँ ही बनना ही नहीं है कोई गिनती मिलती नहीं तारे गिने जाते हैं पर तारे गिने जाते हैं ਤਾਰੇ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਤਾਰੇ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਉਸ ਮਾਲਕ ਨੇ ਜੁਨਿਆਂ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕਰ ਦੇ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਕੋਈ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਉਸਤੇ ਜਿਸਪਸ਼ਟ ਕਹਿ ਦੋ ਮੈਨੂੰ ਪਾਪੀ ਨਾ ਮਨਾ ਕਰਾਇਆ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਤੁਪਾ ਪ੍ਰਿਅਰਨੀ ਹੈ ਤੁਪਾ ਖੰਡਰਨੀ ਹੈ ਤੁਦਿਆ ਲੋਬੀ ਹੈ ਤਿਰਪਾਨੀ ਹੈ ਤੂ ਦਇਆ ਦਾ ਸਾਗਰ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਮਾਲਕ ਅੱਗੇ ਜੋਦਰੀਆਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ ਗੁਨਾਹ ਵੀ ਬਖਸ਼ ਦੇਣਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸਮਾਤ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਸਮਾਰ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਵਿਵੇਕ ਬੁੱਧ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਸਾਰਿਆ ਦਾਤਾ ਤੋਂ ਮੰਗਿਆ ਨਹੀਂ ਨਰਤਾਸ ਰੋਜ ਮੰਗਦੇ ਰੋਜ ਮੰਗਦੇ ਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰੀ ਮੰਗਾ ਨਹੀਂ ਨ ਤੇ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹ ਸੰਸਾਨੇ ਰੱਖ ਕੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਸ ਨੇ ਉਸ ਮਾਲਕ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਾਇ ਹੀ ਦੇਣੀ ਹੈ कहते जो निजी अरदास कर रहे होंगे उसको अपनी जिंदगी में निमंत्रण करते हैं तासी अर है। पता नहीं क्यों क्योंकि अपना ही आत्मा ग्रस है जो दिलो का है आत्मा अपने महागुरु जी वाल हमला मारती है तो अंदरों अरस दिन तरंगा भाई तो जी आजन आज का दे एहसास तो जागी आत्मा की पुकार होती है इस नई मनस्थिति परम सच में करता है निजी अरदास रहस्य देश मजन है निजी अरदास जेड़ी है उस अरदास रहस्य देश मजन है वो रहस्यवादी है वो अनंत व्यंत है ना वो रहस्यवादी ही है वो अचरज पुस्तक करता है पता नहीं कदों कितनी कृपा करती कितनी रहमत करती कि तू ही कर दे रंग तो राव कर सकता जल तो फल कर सकता है वो सब कुछ कर समर्थ है तो जो आप इस तरह जुंदगी करा तो ते साई जरूर कृपा करेगा रहमत करेगा कोई कड़ी प्यार इस अरदासुक्ति दी आ जाए जिस सद के ये लोग सुखी है पर लोग सुखी